मेरे प्यारे साथियों, ईएफटी के किसी भी सेशन को करने के पहले आप मेरा एक वीडियो जो केवल 2 मिनट का है, उसको ज़रूर देख लें। क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि जिस भी समस्या के लिए आप इस वीडियो को देखने आए हैं, वो पूरी तरह से हील हो जाए, तो इसे करने के पहले आप उस वीडियो को ज़रूर देखें। आप मेरे चैनल पर जाकर हाउ टू डू ईएफटी या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उस लिंक पर क्लिक कर उसे देख सकते हैं। मैं चाहता हूँ कि आप पूर्ण रूप से ठीक हो जाएं, लेकिन उसके लिए आपको पूरी प्रक्रिया को फॉलो करना होगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, पहले उस लिंक पे क्लिक कर वीडियो को देखें और उसके बाद इस वीडियो को प्ले करके अपनी किसी भी बीमारी हील करें, और वो भी जड़ से। जब आपको ऐसा लगे कि आपकी बीमारी हील हो चुकी है, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में उसे लिख के बताएं, ताकि दूसरे लोगों को भी इससे मोटिवेशन मिले। भले ही मुझे ये खांसी हो रही है, लेकिन मैं खुद को पूरी तरह से प्यार और स्वीकार करता हूँ। भले ही मेरा गला बार बार इरिटेशन महसूस कर रहा है, लेकिन मैं अब हीलिंग का चुनाव करता हूँ। भले ही इस खांसी ने मुझे परेशान किया हो, लेकिन अब मैं अपने शरीर को आराम और स्वास्थ्य देने का चुनाव करता हूँ। भले ही मुझे ये खांसी हो रही है, लेकिन मैं खुद को पूरी तरह से प्यार और स्वीकार करता हूँ। भले ही मेरा गला बार बार इरिटेशन महसूस कर रहा है, लेकिन मैं अब हीलिंग का चुनाव करता हूँ। भले ही इस खांसी ने मुझे परेशान किया हो, लेकिन अब मैं अपने शरीर को आराम और स्वास्थ्य देने का चुनाव करता हूँ। भले ही मुझे ये खांसी हो रही है, लेकिन मैं खुद को पूरी तरह से प्यार और स्वीकार करता हूँ। भले ही मेरा गला बार बार इरिटेशन महसूस कर रहा है, लेकिन मैं अब हीलिंग का चुनाव करता हूँ। भले ही इस खांसी ने मुझे परेशान किया हो, लेकिन अब मैं अपने शरीर को आराम और स्वास्थ्य देने का चुनाव करता हूँ। ये खांसी जो बार बार मुझे आ रही है, ये इरिटेशन मेरे गले में है और मैं इसे महसूस भी कर सकता हूँ। मेरा शरीर मुझे कुछ सिग्नल दे रहा है और ये सिग्नल मुझे समझ भी आ रहा है। ये बार बार की परेशानी है। मेरा गला इस कफ से तंग हो गया है। ये टेंशन मेरी सांसों में भी है और मैं इसे महसूस कर सकता हूँ। मैं एक्नॉलेज करता हूँ इस खांसी को। ये कफ अब भी मेरे शरीर में है और मैं इसे महसूस कर सकता हूँ। ये खांसी जो बार बार मुझे आ रही है, ये इरिटेशन मेरे गले में है और मैं इसे महसूस भी कर सकता हूँ। मेरा शरीर मुझे कुछ सिग्नल दे रहा है और ये सिग्नल मुझे समझ भी आ रहा है। ये बार बार की परेशानी है।
मेरा गला इस कफ से तंग हो गया है। ये टेंशन मेरी सांसों में भी है और मैं इसे महसूस कर सकता हूँ। मैं एक्नॉलेज करता हूँ इस खांसी को। ये कफ अब भी मेरे शरीर में है और मैं इसे महसूस कर सकता हूँ। मैं इस कफ को अब छोड़ने का चुनाव करता हूँ। अब मैं अपने गले और फेफड़ों को रिलैक्स होने दे रहा हूँ। मेरी ब्रीदिंग अब पहले से ज्यादा कहीं स्मूथ है और मुझे फ्री भी महसूस हो रहा है। मैं इसे महसूस कर सकता हूँ। मैं इस इरिटेशन को डिसॉल्व कर रहा हूँ। मेरा गला साफ और हल्का महसूस हो रहा है। मैं अब आराम और हीलिंग एनर्जी को इनवाइट कर रहा हूँ। मेरी हर सांस हीलिंग एनर्जी से भर रही है और मैं इसे महसूस भी कर सकता हूँ। मैं अब इस कफ से पूरी तरह आजाद हूँ। मैं इस कफ को अब छोड़ने का चुनाव करता हूँ। अब मैं अपने गले और फेफड़ों को रिलैक्स होने दे रहा हूँ। मेरी ब्रीदिंग अब पहले से ज्यादा कहीं स्मूथ है और मुझे फ्री भी महसूस हो रहा है। मैं इसे महसूस कर सकता हूँ। मैं इस इरिटेशन को डिसॉल्व कर रहा हूँ। मेरा गला साफ और हल्का महसूस हो रहा है। मैं अब आराम और हीलिंग एनर्जी को इनवाइट कर रहा हूँ। मेरी हर सांस हीलिंग एनर्जी से भर रही है और मैं इसे महसूस भी कर सकता हूँ। मैं अब इस कफ से पूरी तरह आजाद हूँ। अब मेरा गला साफ और शांत है। मेरी सांसें पूरी तरह से आरामदायक हैं। मेरे फेफड़े स्वस्थ और स्ट्रांग हैं और मैं इसे महसूस भी कर सकता हूँ। मैं सुरक्षित और स्वस्थ महसूस कर रहा हूँ। मेरे शरीर से ये खांसी बाहर जा रही है और मैं इसे बाहर जाते हुए देख सकता हूँ। मैं अपने रेस्पिरेटरी सिस्टम की शक्ति पर पूर्ण भरोसा करता हूँ। मेरा गला अब हर तरह के दर्द से मुक्त है और मैं रिलैक्स्ड हूँ। मैं पूरी तरह हेल्दी और फ्री महसूस कर रहा हूँ। अब मेरा गला साफ और शांत है। मेरी सांसें पूरी तरह से आरामदायक हैं। मेरे फेफड़े स्वस्थ और स्ट्रांग हैं और मैं इसे महसूस भी कर सकता हूँ। मैं सुरक्षित और स्वस्थ महसूस कर रहा हूँ। मेरे शरीर से ये खांसी बाहर जा रही है और मैं इसे बाहर जाते हुए देख सकता हूँ। मैं अपने रेस्पिरेटरी सिस्टम की शक्ति पर पूर्ण भरोसा करता हूँ। मेरा गला अब हर तरह के दर्द से मुक्त है और मैं रिलैक्स्ड हूँ। मैं पूरी तरह हेल्दी और फ्री महसूस कर रहा हूँ। मैं अपने शरीर का हर स्ट्रेस और इरिटेशन आसानी से छोड़ रहा हूँ। मेरी सांसें अब पूरी तरह साफ और हीलिंग एनर्जी से भरी हुई है। मैं फ्री हूँ, मैं हेल्दी हूँ
और अब मैं पूरी तरह से हील्ड हूँ। थैंक यू सो मच यूनिवर्स। आई एम सॉरी, प्लीज फॉरगिव मी। थैंक यू, आई लव यू। नाउ टेक अ डीप ब्रेथ, slowly exhale. Take a deep breath, slowly exhale. And for the last time, take a deep breath and slowly exhale. Now open your eyes slowly. मैं अपने शरीर का हर स्ट्रेस और इरिटेशन आसानी से छोड़ रहा हूँ। मेरी सांसें अब पूरी तरह साफ और हीलिंग एनर्जी से भरी हुई है। मैं फ्री हूँ, मैं हेल्दी हूँ और अब मैं पूरी तरह से हील्ड हूँ। थैंक यू सो मच यूनिवर्स। आई एम सॉरी, प्लीज फॉरगिव मी। थैंक यू, I love you. Now take a deep breath, slowly exhale. Take a deep breath, slowly exhale. And for the last time, take a deep breath and slowly exhale. Now open your eyes slowly.